ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਵਧੀਆ ਹੋਵੋਗੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਕੁਲਦੀਪ ਕੌਰ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ। ਸੋ ਕਾਫੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਸੀ ਇਸ ਨੈਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੀ, ਮੈਂ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਪਿਕ ਵਗੈਰਾ ਅਟੈਚ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਿਓ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਨੈਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਕੁਐਸਟ ਸੀ ਇਸ ਨੈਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨ 'ਤੇ। ਫਰਸਟ, ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੀ ਫਰਸਟ ਵੀਡੀਓ ਆ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ, ਜਿਹਤੇ ਮੈਂ ਥੰਬਨੇਲ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਪਿੱਕ ਦਾ, ਉਹ ਨੈਕ ਹੈ ਸਾਈਡ 'ਤੇ, ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਦੇ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੀ। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਨੈਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਟ 'ਤੇ ਕਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ ਨੈਕ ਦੀ। ਸੋ ਮੈਂ ਲਿੱਤਾ ਹੈ ਚੌੜਾਈ 'ਚ ਵੀ ਇਹ ਨੈਕ 2.5 ਇੰਚ ਲਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਲੰਬਾਈ 'ਚ ਵੀ ਉਹਨੂੰ 2.5 ਇੰਚ ਹੀ ਲਿੱਤਾ ਹੋਇਆ। 2.5 ਇੰਚ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ, ਪੂਰਾ ਰਾਊਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਜਸਟ ਸਿੱਧਾ ਮਤਲਬ ਰੇਵ ਜੀ ਕੱਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਕੱਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਆ। ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਟੈਟਰੂਨ 'ਤੇ ਇਹਦਾ ਨੈਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੱਟਾਂਗੇ। ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਕੱਟਾਂਗੇ? ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ 2.5 ਇੰਚ ਇਹਨੂੰ ਉੱਪਰ ਛੱਡਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ 3 ਇੰਚ ਦਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ 2.5 ਲਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ 3 ਇੰਚ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾਊਂਗੀ ਚੌੜਾਈ 'ਚ, ਜੋ ਆਪਣਾ ਨੈਕ ਚੌੜਾਈ 'ਚ ਜਾਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਫਿਰ ਆਪਾਂ 2.5 ਇੰਚ ਦਾ ਛੱਡਿਆ ਹੋਇਆ ਉੱਤੇ, ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਨੇ 7 ਇੰਚ ਦਾ ਦੇਖਣਾ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ 7 ਇੰਚ 'ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾਊਂਗੀ, 6.5 ਆਪਣਾ ਰੈਡੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਾਕਸ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਆ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੱਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਵੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾ ਲੈਣਾ। ਹੁਣ ਇਸਨੂੰ ਓਪਨ ਕਰ ਲੈਣਾ ਆ, ਦੇਖੋ, ਠੀਕ ਹੈ? ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਹਲਕੀ ਜੀ ਸ਼ੇਪ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਕਿੱਥੋਂ? ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ 2.5 ਇੰਚ 'ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾ ਦੇਣਾ ਆ, ਆਹ ਦੇਖੋ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੱਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ 2.5 ਇੰਚ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ ਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜੋ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੇਪ ਦੇਣੀ ਆ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਜੋ ਮੇਰੇ ਸੂਟ 'ਤੇ ਸ਼ੇਪ ਆ ਮੈਂ ਉਹੀ ਦੇਵਾਂਗੀ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਇੱਦਾਂ ਰਾਊਂਡ ਕਰਕੇ, ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਬਸ ਇੱਦਾਂ ਰਾਊਂਡ ਕਰਨਾ ਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੇਪ ਦੇ ਲਈ ਆ, ਜੇਪਰ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ, ਹਾਂ ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸ਼ੇਪ ਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ, ਜਸਟ ਆਪਾਂ ਜੋ 1/2 ਇੰਚ ਜਾਂ 1 ਇੰਚ ਐਕਸਟਰਾ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਉਹੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਇੱਦਾਂ। ਜਸਟ ਇਸ ਨੈਕ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਆ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕੱਟ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੱਟ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਾਂਗੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੀ ਮੈਂ, ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣਾ 2.5 ਹੈ, ਆਹ 2.5 'ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਇੱਦਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ? ਇੱਧਰ ਰੱਖ ਕੇ ਇਹਨੂੰ, ਬਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਹ ਪੀਸ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੱਟ ਕਰ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਇਸਨੂੰ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਨੋਰਮਲੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪੇਸਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫੈਬਰਿਕ 'ਤੇ, ਉੱਦਾਂ ਪੇਸਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਆਓ ਹੁਣ ਕਟਿੰਗ ਸਟਿਚਿੰਗ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਇਹਦੀ ਮੈਂ। ਸੋ ਇਹ ਆਪਾਂ ਦੇਖੋ ਪੇਸਟਿੰਗ ਕਰ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ, ਇਸਨੂੰ ਫੋਲਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਰਫ ਨੈਟ ਵਗੈਰਾ ਨੂੰ, ਉਹਨੂੰ ਨੈਕ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਫੋਲਡਿੰਗ ਕਰਨੀ ਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਇਹ ਦੇਖੋ, ਮੈਨੇ ਨਾ ਇੱਦਾਂ ਕਰੀਜ ਬਣਾ ਲਈ ਇਹਦੀ ਸੈਂਟਰ 'ਚ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਓਪਨ ਕਰਕੇ ਜੋ ਇਹਦਾ ਮੈਨੇ ਸੈਂਟਰ ਲਗਾਇਆ ਸੀ ਆਹ ਲਾਈਨ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਫੋਲਡ ਕਰ ਲੈਣੀ ਇੱਦਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹ ਇਸਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਉੱਪਰ, ਜੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆ ਉੱਪਰ, ਅਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਿਲਕੁਲ ਸੈਂਟਰ 'ਚ। ਹੁਣ ਆਹ ਜੇ ਸੈਂਟਰ ਆ ਨਾ ਇਹਦਾ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਸੈਂਟਰ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਕਰੂੰਗੀ, ਇਹ ਇੱਥੇ ਅਟੈਚ ਕਰੂੰਗੀ। ਸੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਪਿਨਅਪ ਕਰ ਲੈਣਾ ਆ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਨੇ ਉਰੇ ਤੋਂ ਮੈਨੇ ਲਾਈਨ ਲਗਾਈ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੀ ਹੋਏਗਾ, ਦੇਖੋ ਸੈਂਟਰ ਦਿਖ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸੈਂਟਰ ਨਾਲ ਹੀ ਅਟੈਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਪਿਨਅਪ ਕਰ ਲੈਣਾ ਆ। ਸੋ ਪਿਨਅਪ ਕਰਨ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਹੋਏਗਾ ਵੀ ਹਿੱਲੇਗਾ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਫਿਕਸ ਕਰ ਲੈਣਾ ਆ ਇੱਦਾਂ। ਤੀਰਾ ਇਹਦਾ ਜਿਵੇਂ ਵੋਟ ਨੈਕ ਆ, ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰਾਊਂਡ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਵੋਟ ਮਤਲਬ ਕੋਲਰ ਵਾਲਾ ਆ, ਸੋ ਤੀਰਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ 7.5 ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਹੀ ਕਟਿੰਗ ਕਰਨਾ ਆ, ਮਤਲਬ ਜੇ ਕੋਈ ਹੈਲਦੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹਦਾ 8 ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਨਹੀਂ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ 7.2 ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਸੋਰੀ ਮੈਂ ਤੀਰਾ ਦੱਸਣਾ ਭੁੱਲ ਗਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਨੋਰਮਲੀ ਸਟਿਚ ਕਰ ਲੈਣਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ।
बिल्कुल इजी आ, कोई मुश्किल नहीं हैगा ये। बट मैनू ये बहुत, मैनू पर्सनली ये बहुत मैसेज आए ने भी तुसी दीदी ये दस दो। ये हूँ हाफ से अपना कॉलर लगेगा ये। हूँ देखो ये मैं स्टिच कर लिया, इतने मेरी थोड़ी जी स्टिचिंग हिल गई, मैं दोबारा तो करूँगी। ठीक है देखो बढ़ रहा है। हल्की हल्की उदा ही अपना राउंड लेके जावांगे, क्योंकि इतों ही यदि शेप है जो प्रॉपरली आएगी। तो हूँ इन मैं कट कर लूँगी, कट करके फिर ना उतार देने ने। हूँ इन्हू हाफ हाफ इंच छड़ के कट कर लेना है, कोई औखा नहीं है, बहुत इजी है। हुण मैं कॉलर ये जो कॉलर लगेगा नॉर्मल कॉलर नहीं लगता, जो आप कह दें वो अपने ना नेकलेस कॉलर कहने आपां नूं, मतलब वो अपने नेक नाल बिल्कुल पेस्ट हो जाता है, इदां नहीं लगता भी कुछ उपर उपर जहा नहीं लगता, बिल्कुल अपने शेप आती अपनी वो नैक की प्रॉपर अपनी वो। तो मैं हल्के हल्के नू नॉट लगा दाँगी सारे ते, बस थ्रेड ना कट होवे। हुण इहनू आपां पलट लाँगे। पलट के देते हूँ आपां कच्चा कर देना है। तो मैं तुहानूं दिखा दां, पहला ये देखो ये अपना इदा जो आपां ने कच्चा किया है अपना कुछ इदा की शेप आ गई है नैक की। हुण आपां इहदे लई कॉलर कटना है। कॉलर आपां किदा कटना है, मतलब आपां पूरा राउंड करके देख लेना है, अदरवाइज 15 कॉलर हरेक दे ही आ जाता है, मोस्टली 15-16 कॉलर आ जाता है। बट आपां थोड़ा वड्डा बना देंगे, क्योंकि आपां दो बटन अटैच कर देंगे, जे एक च नहीं आया तो दूजे च फिट आ जाना है। सो मैं मतलब 15 का कॉलर लवाँगी, 15 साढ़े 15 का कॉलर लवाँगी। मैं 5-5 इंच के निशान एक बॉक्स बना लाँगी, यदा 5-5 इंच के बॉक्स बना लाँगी एक। देखो बॉक्स बना लिया। हुण मैं की करांगी, इहनू राउंड शेप देवांगी जिवें आपां नैक ते दिंदे आ। ठीक है राउंड शेप देती। हुण आपां इहनू इंची टेप नाल नापना आ, इदां इदां नाप के 15.5 चाहिदा है, मतलब मैनूं 7.5-7.2 चाहिदा आ। मैं 16 ही कर लैनी आ, मैं दो अटैच कर दाँगी, मतलब दो बटन अटैच कर दाँगी। मैं देखो 16 आ रहा है मेरा, 8 आ रहा है, क्योंकि डबल आ, डबल जदों आपां इहनू खोलांगे तां आपणा ही 16 ही रेडी हो जाएगा। मैं इत्थे 8 ते निशान लगा लिया आ, चौक बहुत गंदा आ। हुण आपां की करना आ, इत्थों जिन्ना भी तुसीं कॉलर चौड़ाई च रखना चाहुंदे हो तुसीं उन्ना क रख सकदे हो। मैं 1 इंच 1 पॉइंट रखांगी, ज़्यादा चौड़ाई च नहीं रखांगी, कॉलर फिनिशिंग नहीं आती ज़्यादा। 1 इंच 1 पॉइंट 1 इंच 1 पॉइंट मैं सारा ही ले लाँगी। चाक नाल हाथ भी गंदे हो गए ने, इतों भी मैं 1 इंच 1 पॉइंट ले लाँगी। हुण आपां इहनू भी शेप दे देंगे। तो देखो प्रॉपर शेप आ गई है। हुण आ इत्थे निशान सी अपना, मतलब ये अपनी लंबाई आ कॉलर दी। हुण मैं इत्थे निशान लगा के हल्का जिहा इहनू राउंड च कर देना है, प्रॉपर कॉलर दी शेप होगी। हुण आपां इहनू कट कर देना है इदां ही सेम। जे तुसीं नॉर्मल कॉलर लाना चाहते हो तुहाडी इच्छा है, बट बिल्कुल हग, जे तुसीं ने बिल्कुल हग, मतलब जिवें अपना हग हुंदा है नैक नूं उद्दा आएगा, तां इही नैक हुंदा है प्रॉपर, इहदी शेप हुंदी आ। मैं तकरीबन जे कोई नैक दा डिजाइन बनानी आ, मतलब कोई कॉलर डिजाइन बनानी आ, तां मेरे कॉलर इही लगे हुंदे ने, मैं सिंपल कॉलर नहीं यूज करदी। मैं तुहानूं इहदी शेप भी दिखा दिंदी हां वी किदां आएगी इहदी प्रॉपर शेप। एक राउंड नैक दी तरह ही इहदी शेप आई आ प्रॉपर। सो हुण आपां इहनू की करांगे, सेम उदा ही प्रोसैस नाल इहनू पेस्टिंग करके राउंड करदे आ, तुहानूं दिखाने आ। हुण देखो आपां ने इदां पेस्ट कर चुकी हां। हुण मैं की करना है, इत्थे भी आपां ने एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है, जिवें मैं छड्डिया होया देखो, क्योंकि आपां जदों दूजा कपड़ा अटैच करांगे तां इत्थों फिनिशिंग आएगी। सो मैं हुण जिवें आपां नॉर्मल गला करदे हां उदां ही सेम कर रही हां।
मैं तुहानू तां बिल्कुल छोटे छोटे पॉइंट तां दस रही, भी तुहाडा कोई मिस ना हो जाए किसी चीज़ का। इनू वड्डे टांके नाल ही करना है, क्योंकि ये आपां बाद च उधेड़ना है इहदा टांका। हुण आपां की करना है, सेम उही फैब्रिक लेना है। ये देखो जिदा आपां नैक अटैच करते हैं, सॉरी अज मैनूं थोड़ा कोल्ड होया होया। सो आपां ने की करना है, इदां ही रख के इनू राइट साइड, जे अपने कपड़े का राइट साइड है तो अपना ये भी राइट साइड ही होना चाहिए आ। सो नॉर्मल इदा ही तुसी, मैं तो इदा ही स्टिच कर लैनी हूँ, बट जे तुसी पिनअप करना चाहते हो तो पिनअप भी कर सकते हो, बेस्ट आ, हिलेगा नहीं कपड़ा। ठीक है, हुण मैं की करांगी इस साइड तो। इतों मैं हल्का जहा इनू पक्का कर लूँ, अपना बखा छोटा कर लियो। बिल्कुल उदा ही राउंड च लेके जाना है, आपां सारा स्टिच देना है इनू, बिल्कुल कोल कोल। टैट रून ते नहीं सिलाई आनी चाहिए। बिल्कुल हौली हौली मशीन चलानी है, भी जिहड़ी अपनी शेप आ प्रॉपर उही आवे। हुण इसनों भी हल्का हल्का राउंड च आपां, इत्थों भी आपां ने पक्का कर लिया। अपना इन्ना क कपड़ा इधर बचा है ना, मैं ध्यान नहीं दिता प्रॉपर, तुसीं भी थोड़ा जिहा वध रख लो, क्योंकि मेरा तां एडजस्ट हो जाएगा, मैनूं तां वाहवा आया इन्ना, बट थोनूं ना कोई दिक्कत आ जाए, इसलिए तुसीं थोड़ा जिहा एक्सट्रा ही रखियो। हुण आपां की करांगे, पहला तां मैनूं फिनिशिंग दे दां। हुण आपां कट करना है ये फैब्रिक, हाफ हाफ इंच छड़ के अपन ने नॉर्मल कट कर लेना है सेम। दोबारा कह रही हैं तीरा, तुसी एदा मतलब कॉलर वाला आया अगे खिच पाऊगी, जे तुसी तीरा छोटा रखा तो तीरा तुसी 2 पॉइंट वध ही रखोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी तुहानू, है ना, बाद चो सैटिंग हो जाती है जे वड्डा हो जाए तीरा थोड़ा बहुता, बट घट ना रह जाए फिर थोड़ा खिच पैन लग जानी है, प्रॉपर तुहाडी फिटिंग नहीं सही आनी। तो हुण इहनू मैं कट लगा दांगी। बस अपना थ्रेड ना कट हो जाए। हुण आपां इहनू पलट लेना है इदां। ठीक है, सारे नू पलट के हुण हल्की जी एक सिलाई, ये अपना राइट साइड आ, ये अपने ऊपर आएगा शर्ट दे, मतलब जो भी अपने शर्ट दा फ्रंट है तो सो ये आ। अपन ने हुण की करना है, देखना है भी जेड़ा नीचे वाला अपना एक्स्ट्रा कपड़ा आ वो अपने ऊपर ना आवे कॉलर दे। तो अपन ने इहनू हुण खिंच के जिदा भी है, देखो मैं खिंच रही हाँ ना बिल्कुल फिनिशिंग नाल, इदा आ कपड़े नू खिंच के इदा हल्की हल्की स्टिचिंग देनी है, बिल्कुल सेम उदा ही जिदा शेप अपनी। देखो मैं आ कपड़ा एक्स्ट्रा इवें खिंच रही हाँ जो अपना उपर ना आवे। देखो ये स्टिच कर लिया, हुण आपां ने प्रॉपर फिनिशिंग आ गई है। हुण आपां ने की करना है, हाफ हाफ इंच जिवें आपां नॉर्मल कट करदे हां आपां ने फैब्रिक कट कर लेना है जस्ट हाफ इंच छड के। सिर्फ हाफ इंच ही छड़ना आपां ने, ज्यादा नहीं छड़ना, नहीं फिर तुहानूं दिक्कत आएगी, जो अपन नेक अटैच करांगे ना कॉलर अटैच करांगे अपन नूं दिक्कत आएगी। सो देखो मेरा हल्का जा रह गया सीगा, बट मेरा मैं एडजस्ट कर लांगे। ठीक है, मेरे दूजे साइड भी मैं इन्ना की रखा है कपड़ा। सो हुण आपां मैं तुहानूं इहनूं अटैच करना दस दिया, उस नैक ते आपां किवें अटैच करना है। सो देखो हुण इह अपना शर्ट दा आ, देखो मैं तां ही चाक ते निशान लगाए सी, भी
सेंटर अपना शो होवे। हुण आपां ने की करना है, मैं इत्थे अपना सेंटर सीगा, हुण मैं इत्थे भी अपना सेंटर ते निशान लगा दांगी, कॉलर नूं देखो फोल्ड करके बराबर इक्वल इत्थे निशान लगा दांगी वी अपना सेंटर है। हुण मैं सेंटर तो ही अटैच करना शुरू करूंगी, ठीक है। ये जिन्ना आंदा है आन दे दा, कोई वो चक्कर नहीं हैगा, बट अपने सेंटर तो ही अटैच करना है। हुण मैं सेंटर ते हल्का जिहा दे कट लगा दांगी। हुण इदा अटैच करांगे जो सिलाई अपनी राइट साइड आवे, जो अपना फैब्रिक है ना राइट साइड आ उहदा, उस साइड आवे, जो एक्स्ट्रा है मैं कट कर दांगी बिल्कुल नेक दे अकॉर्डिंग। हुण इस चीज़ नूं ते आपां इस चीज़ नूं अटैच करके स्टिच कर दांगे इहनूं। तो देखो मैंने इतने अटैच करता बिल्कुल सेंटर च। तो देखो सेंटर च अपन ने इन बिल्कुल सेंटर च रख के अटैच कर रही हूँ मैं। हूँ राइट साइड देखो, मेरा राइट साइड है फैब्रिक का, उस साइड ही स्टिचिंग आनी चाहिए यदि। थोड़ा जहा हल्का जहा थोनू लगेगा क्योंकि है ना फर्स्ट टाइम होएगा शायद ताडा कॉलर, बट कोई डरन की लोड़ नहीं हैगी, नॉर्मल कॉलर उदा ही आता है। देखो इतने अपना स्टिच हो गया, इतने अपना फैब्रिक का नैक खत्म हो गया। हूँ अपने ने की करना है, कोई इतने कट लगाने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं, तो आप ही शेप आएगी, देखो बिल्कुल शेप आ रही है ना आप ही। हूँ अपना की करना है सेंटर च। हूँ मैं इतने तो ही रखना स्टार्ट करूंगी ये फैब्रिक का, जो अपना अंदर करूंगी मैंने फैब्रिक नू इदा पूरा प्रॉपर अंदर करके, जिदे फिनिशिंग होवे अपनी प्रॉपर। बस हुण की करना है, हल्का हल्का फैब्रिक अंदर फोल्ड करते जाना है। कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है, बिल्कुल इजी है, ये तुहानू कोई दिक्कत नहीं आनी है। बस जिन्ना हो सकता मशीन हौली चलायो, क्योंकि जिन्नी आपां हौली मशीन चलावांगे अपनी फिनिशिंग आएगी उन्नी। देखो कोई मैनू कोई दिक्कत नहीं है ये विच, कोई कपड़ा वध्या नहीं, कोई घटिया नहीं हैगा, बिल्कुल प्रॉपर फिनिशिंग आ रही है। जो भी तुसीं मेरे नैक देखे होने हुण तक, कॉलर वाले ने, हाफ कॉलर आ या फुल कॉलर आ, मैं यही नैक इदा ही है, सारी ट्रिक इदा दी ओ मेरी आ, मैं यही नैक यूज करदी हाँ, मैं दूजा नैक सिंपल नैक नहीं यूज करती। ये ना फिनिशिंग से शेप बहुत ज्यादा प्यारी आती है अपनी, प्रॉपर नैक की जिदा आप नैकलेस यूज करते हैं उदा की फिनिशिंग आती है यदि आप जिन्ना भी एक्स्ट्रा कपड़ा आ। दिखना नहीं चाहिए अपना फैब्रिक, आप फोल्ड करते जाना है बिल्कुल ईजी। थोड़ी जी दिक्कत आएगी थोनू क्योंकि फर्स्ट टाइम है ताडा, नहीं अदरवाइज इन्ना कोई इशू है नहीं है। इदा ही कुछ रखो तुसी अपने कोल टोल्स वगैरह जिदे नाल तुसी इनू अंदर कर सकते हो। तुहानू मैं पूरा कॉलर ताही राउंड करके दिखाया क्योंकि तुहानू पता लग जाए कि किदा किदा इनू राउंड करना है। तो इतों भी आपां पूरा अंदर दे फैब्रिक करके फिनिशिंग तो ये अपना नेक देखो बिल्कुल फिनिशिंग आई है। हुणे की करना अपन ने, जस्ट एक साइड अपन ने लुप्स लगानी है, मैं अंडरग्राउंड नहीं लाई लुप्स क्योंकि तुहानू दिक्कत ना आ जाए फर्स्ट टाइम तुसी इदा दा कुछ करोगे। सो इस साइड अपन एक बटन वगैरह अटैच करांगे, सो कॉलर दी इदा दी आएगी दी नेक दी फिटिंग। हुण एक साइड तो मैं रफल्स यूज करूंगी, मैंने अपने नैक ते रफल लगाइया हुई ने, सो वह भी मैं तुहानू दिखानी आ। मैं रफल्स वगैरह कटिंग की हुई है, जो ये स्किन कलर है मैं सेम स्किन कलर की नैट ही यूज की हुई है। हुण मैं ये प्लेट्स पावगी, वो किदा पावगी सेंटर च। जे तुसी इन्हें पीको करना चाहते हो तो पीको भी कर सकते हो, बट ये कोई नीड नहीं आ क्योंकि नैट इदा दी आ। तो देखो आप हूँ इदा हल्के हल्के सेंटर चो चकना है, प्लेट्स पानी है। सेंटर चो ही चकनी है, बस सेंटर चे सिलाई आनी चाहिए। देखो तो मैं हल्का जा
ਇਦਾਂ ਆਏਗੀ। ਦੇਖੋ ਬਸ ਬਿਲਕੁਲ ਇਜ਼ੀ ਆ, ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਇਦਾਂ ਫਿਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਜਾਓ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਣ ਗਈ ਨਾ ਫਿਲ, ਇਦਾਂ ਹੀ ਮੈਂ 3 ਪੀਸ ਰੈਡੀ ਕਰੂੰਗੀ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ 3 ਪੀਸ ਨੇ, ਮੈਂ ਤਿੰਨੋਂ ਪੀਸ ਰੈਡੀ ਕਰੂੰਗੀ ਇਹਦੇ ਸੇਮ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨਾਲ। ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਫਿਲ ਰੈਡੀ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਇੱਦਾਂ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਗਾਉਣਾ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਦੀ ਸ਼ੇਪ 'ਚ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਫਿਲ ਚੁੱਕਣੀ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਦੇ ਸੈਂਟਰ 'ਚ, ਫਿਲ ਲਗਾਉਣੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ। ਇਹ ਜੋ ਆਪਾਂ ਸਿਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ ਮੋਢੇ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ ਜਾਣੀ ਆ। ਸੋ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਬਿਲਕੁਲ ਫਿਲ ਲਗਾਈ ਜਾਣੀ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਓਨਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਵਲ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਐਡਜਸਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੀ ਫਰਿੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਹੀ ਅਟੈਚ ਕਰੂੰਗੀ। ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਇਸ ਫਰਿੱਲ 'ਚ ਵੀ ਹਲਕੇ ਹਲਕੀ ਪਲੇਟਸ ਪਾਉਂਦੀ ਰਹਾਂਗੀ ਸਟਿਚ ਕਰਦੇ ਹੋਏ, ਜੋ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਆਵੇ। ਮੇਨ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਇਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਆਹ ਕੁਛ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਲੈਸ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਫਰਿੱਲ ਵਾਲੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ, ਹੈ ਨਾ। ਇਸੀ ਚੀਜ਼ ਕਾਰਨ ਇਹ ਡਰੈਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਯੂਨੀਕ, ਮਤਲਬ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਥੋੜ੍ਹਾ ਯੂਨੀਕ ਲੱਗਦਾ ਆ। ਦੇਖੋ ਪੂਰਾ ਫੁੱਲ ਹੈ, ਬਸ ਇਹਦੇ 'ਤੇ 3 ਲੇਅਰ ਹੀ ਲੱਗਣਗੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਫਰਿੱਲਸ ਦੀਆਂ। ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਕਵਰ ਕਰਾਂਗੀ ਇਹਨੂੰ। ਮੈਂ ਫਰਿੱਲ 'ਚ ਵੀ ਹਲਕੇ ਹਲਕੇ ਜਿਹੇ ਪਲੇਟਸ ਦੇ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਜੋ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੀ ਪਫੀ ਜੀ ਹੋ ਜੇ ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਬਸ ਨਿਸ਼ਾਨ ਆਪਣਾ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕੱਟ ਕਰ ਲਾਂਗੀ, ਜਸਟ ਨਿਸ਼ਾਨ ਤੱਕ ਹੀ ਰੱਖਾਂਗੀ ਮੈਂ, ਇੱਦਾਂ ਪੱਕਾ ਕਰ ਲੈਣਾ ਇਹਨੂੰ। ਦੇਖੋ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਇਹਦੀ ਲੁੱਕ ਆ ਗਈ ਆ। ਹੁਣ ਸੇਮ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨਾਲ ਮੈਂ 3 ਇਹਦੇ 'ਤੇ, ਮੈਂ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਸਪੇਸ ਨਾਲ ਦੂਜੀ ਲਗਾਉਂਗੀ ਮੈਂ। ਦੂਜੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਲਗਾਉਂਗੀ ਇਹਦੇ ਇੰਨੀ ਕੁ ਸਪੇਸ ਨਾਲ, ਤੀਜੀ ਲਗਾਉਂਗੀ ਫਿਰ ਸੇਮ ਇੰਨੀ ਕੁ ਸਪੇਸ ਨਾਲ, ਜੋ ਆਪਣਾ ਇਹ ਮੋਢਾ ਵਗੈਰਾ ਸਟਿਚ ਕਰਨ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਾ ਆਵੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਰੈਡੀ ਕਰਕੇ ਹੀ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹ ਆਪਣਾ ਦੇਖੋ, ਮੈਨੇ 3 ਫ੍ਰਿਲਸ ਲਗਾਤੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਇੰਨੀ ਕੁ ਸਪੇਸ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਵਿੱਚ ਫੈਬਰਿਕ ਨਾ ਦਿਖੇ। ਦੇਖੋ ਫੈਬਰਿਕ ਨਹੀਂ ਦਿਖ ਰਿਹਾ ਵਿੱਚ, ਬਿਲਕੁਲ ਪਫੀ ਪਫੀ ਜੀ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਫੈਬਰਿਕ ਦਿਖ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਸਟਿਚਿੰਗ 'ਚ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ। ਇੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਮੋਢੇ ਦੀ, ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਬਾਜੂ ਵਗੈਰਾ ਅਟੈਚ ਕਰਾਂਗੇ ਉਦੋਂ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੋਢੇ ਦੀ ਸੀਨ ਲਗਾਓਗੇ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਵਿੱਚ ਅਟੈਚ ਦੇਵਾਂਗੇ ਇਵੇਂ। ਤੇ ਇਸ ਸਾਈਡ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ, ਇਸ ਸਾਈਡ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗਲਾ ਅਟੈਚ ਕਰਨਾ ਆ, ਇੱਥੇ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਹੀ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਆ ਬਸ, ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕੁ ਰੱਖਣਾ ਆ। ਬਾਕੀ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਲੁੱਕ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨੈਕ ਦੀ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਇੰਨਾ ਹੀ ਸੀਗਾ। ਆਈ ਹੋਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਵੇ ਵੀਡੀਓ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀਤੀ ਇਸ ਨੈਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੀ। ਬਾਕੀ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ਼ੂ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਸਮਝ ਆਇਆ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਮੈਂਟ ਦਾ ਰਿਪਲਾਈ ਦੇਵਾਂਗੀ। ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਵੀਡੀਓ ਵਾਚ ਕਰਨ ਲਈ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਵੇਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਅਤੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਜੋ ਮੇਰੇ ਹਰੇਕ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਨਿਊ ਨਿਊ ਨੈਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਜਾਂ ਟਿਊਟੋਰੀਅਲ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ।